हेलो दोस्तों, हाजिर हूँ आप सबके सामने एक बार फिर से एक और शानदार प्रोडक्ट लेके। दोस्तों देखिए, देखने में आपको ये काफी आम प्रोडक्ट लग रहा होगा, पर इसके यूजेस बहुत ही खास हैं और ये काफी हेल्पफुल है। इसको आप ज्यादा यूज कर सकते हैं जब आप कहीं बाहर जा रहे हो टूर पे, 1 हफ्ते का या 2 हफ्ते का टूर हो आपका, तो ऐसे में बहुत ज्यादा यूजफुल हो जाता है। खासकर ऐसी जगहों पे जहाँ पे आपको गैस सिलेंडर या गैस चूल्हा इजीली अवेलेबल नहीं हो, तो वहाँ पे इलेक्ट्रिक केटल का यूज कर सकते हैं, लाइक फॉर टी और कॉफी मेकिंग के लिए। तो इसको ओपन करके इसका रिव्यू करूंगा, मैं आपको बताऊंगा इसका यूज कैसे करना है और क्या क्या फायदे हैं इसके और कौन कौन से फंक्शन हैं इसके। तो चलिए ज्यादा वक्त ना बर्बाद करते हुए स्टार्ट करेंगे। मेरा नाम है नरेश, आप देख रहे हैं NCK उत्तराखंड इंडिया। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करेंगे, लेट्स स्टार्ट। है फिलिप्स का इलेक्ट्रिक केटल जिसकी मैं बात कर रहा था। तो दिखाऊंगा मैं आपको इसका फंक्शन। एंड ये देखिए, जैसा आप यहाँ पे फोकस करिएगा, ये देखिए 1.5 लीटर की इसकी कैपेसिटी है। 1.5 लीटर वाटर आप इसमें बॉईल कर सकते हैं। एंड इस तरफ देखेंगे सेम थिंग, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है सेफ एंड इजी बॉइलिंग। तो आसानी से पानी बॉईल कर सकते हैं इसमें सेफली। एंड यहाँ पे आप देखेंगे तो यही केटल के पार्ट्स हैं, इसमें दिखाया गया है। ये इसका पावर स्टेशन या इसका चार्जिंग स्टेशन या बेस कुछ भी कह सकते हैं आप। ये इसकी लीड है, कैसे ओपन होती है वो दिखाया गया है। एंड ये केटल का जो पावर स्टेशन या जो चार्जिंग स्टेशन है उस पर कैसे रखते हैं वो दिखाया गया है। तो अब आएंगे इसके हम ऊपर वाले हिस्से पे। ये देखिए, यहाँ पे फोकस करेंगे तो आपको देखने को मिलेगा इसका प्राइस लिखा हुआ है यहाँ पे 2600 एंड 2695 समथिंग। तो दोस्तों जरूरी नहीं कि आप अगर आप खरीद रहे हैं तो आपको ये इतने का ही पड़े। आपको पता होगा कि जो ये शॉपिंग्स वाली साइट्स होती हैं उस पर डिस्काउंट चलते रहते हैं, तो हो सकता है कि उससे कम में भी आपको मिल जाए। तो ये तो बात रही इसकी बाहर के साइड की। अब मैं आपको इसको ओपन करके अंदर दिखा देता हूँ। तो दोस्तों एक्चुअली इसको हम ओपन कर चुके हैं क्योंकि मैं इसको यूज कर रहा हूँ पिछले 3-4 महीने से। तो ये यूज करके हम इसी में रखते थे। तो ये मैंने बाहर निकाली इलेक्ट्रिक केटल, ये इसका बेस या चार्जिंग स्टेशन, और उसके अंदर जो आप देख सकते हैं ये पेपर वर्क लाइक यूज़र मैनुअल और हाउ टू यूज़ दिस इलेक्ट्रिक केटल, ये वही लिखा हुआ है। इसको हम रख देंगे वापस इसी में, इसको बंद करके हटा देते हैं। अब आते हैं हम अपने इलेक्ट्रिक केटल और इसके चार्जिंग बेस पे। तो दोस्तों पहले चार्जिंग बेस की बात करें तो आपको दिख रहा होगा, आप सोच रहे होंगे कि इतना छोटा सा ही है और कैसे चार्ज करेंगे इसको, कैसे लगाएंगे केटल पे। तो आपको बता दूं कि इतना छोटा सा नहीं है। इसकी ये एडवांटेज है इसका कि इसके पीछे आप इसको ऐसे बेंड कर सकते हैं, फोल्ड कर सकते हैं। ये देखिए, ये अब इसकी एक्चुअल हाइट ये है, काफ़ी अच्छी इसकी लेंथ है, काफ़ी अच्छी। तो ये तकरीबन आपका 35, 40 या 50 सेंटीमीटर की इसकी लेंथ होगी। तो अब ये देखिए, ये पॉइंट आपको जो इसमें दिख रहा है, ये इसको आप इलेक्ट्रिक केटल जो है आपकी, इसकी ये बैक साइड पे देखिए, ये आपको इस पे रखना होता है। आप इसको इस पे ऐसे रखते हैं और उसके बाद ऑन करने के लिए आपको क्या करना होता है कि ये देखिए, जो हैंडल से आप देख रहे हैं, आपको इसको नीचे को करना होता है। नीचे करते ही जो ये है, ये लाइट जलने लगती है इसमें। आपको पता चल जाएगा कि वाटर बॉईल होने लग गया है। वाटर बॉईल होने पे आपको पता चलेगा क्योंकि इंस्टेंटली वाटर बॉईल करता है। तो बॉईल होने पे आपको इसकी आवाज़ से या फिर यहाँ से जो स्टीम निकलेगी उससे पता चल जाएगा कि वाटर बॉईल हो रहा है। बॉईल होने पे आप सेम वही प्रोसेस जो आपने नीचे किया, इसको आप ऊपर कर देंगे। तो इसको ऊपर करने से आपका ये बंद हो जाएगा। दोस्तों इसका इसको यूज करना बहुत आसान है। ये जो आप यहाँ पे बटन देख रहे हैं, आप इसको ऐसे प्रेस करेंगे तो ये खुल जाएगा, और बंद करने के लिए भी इजीली ऐसे हल्का सा प्रेस करेंगे, बंद हो जाएगा। तो इसकी जो एडवांटेज है, इसकी जो खास खासियत है वो ये है कि इसकी जो बॉडी है स्टेनलेस स्टील है। और अगर आप वेबसाइट पे जाएंगे तो आपको और भी इलेक्ट्रिक केटल मिलेंगे जिनकी प्लास्टिक बॉडी होएगी, तो उनसे स्टेनलेस स्टील की बॉडी अच्छी है। आप इसको अंदर से देखेंगे तो अंदर से भी स्टेनलेस स्टील ही है इसमें। और एक चीज जो आपको मैं बताना चाहूंगा वो ये कि कुछ लोग इलेक्ट्रिक केटल का यूज करते हैं मैगी या कुछ ऐसे प्रोडक्ट बनाने में, खाने के प्रोडक्ट बनाने में। तो मेरी सलाह आपको ये रहेगी कि आप इसमें वाटर बॉईल ही करें, क्योंकि ये इसका डिजाइन वाटर बॉईल करने के लिए ही बनाया गया है। तो आप वाटर बॉईल करें इसमें, अन्यथा ये खराब हो सकता है। तो मैं ये नहीं कह रहा कि खराब हो जाएगा, बट खराब हो सकता है। ये वाटर बॉईल करने के लिए बनाया गया है, तो आप इसमें वाटर ही बॉईल करें।
और एक चीज़ जो सावधानी आपको रखनी चाहिए वो इसको वॉश करने की। आप जब इसको वॉश करते हैं तो ये अंदर से काफ़ी इजी है वॉश करना और आराम से इजीली वॉश हो भी जाता है। और आप ध्यान रखें कि इसका जो ये नीचे का हिस्सा है ये पानी में ना जाए। आप इसको पानी वाले किसी बड़े बर्तन में पानी इसमें ना डालें। सेम यही चीज़ आप इसके जो ये बेस है इस पे भी करेंगे। अगर ये गंदा हो जाता है तो इसको गीले कपड़े से साफ कर सकते हैं यहाँ पे, पर यहाँ पे पानी ना लगाएं। ठीक है दोस्तों, तो ये तो खासियत है इस इलेक्ट्रिक केटल की। इसमें सबसे अच्छी बात मुझे क्या लगे कि ये इंस्टेंटली पानी बॉईल कर देता है। लाइक ज़्यादा टाइम लगता है, कुछ ही मिनट्स में पानी आपका गर्म हो जाता है। अगर आपको पीने के लिए पानी चाहिए तो आपको कुछ ही सेकंड्स ही रखना पड़ेगा और पानी आपका बॉईल हो जाएगा। तो ये खास बातें थी इस इलेक्ट्रिक केटल की। काफ़ी यूजफुल केटल है। किचन में अगर आपके ये केटल है तो काफ़ी अच्छा है। मीन किचन आपका सही रहेगा और आप इसका यूज कर सकते हैं। बाहर कहीं घूमने फिरने जा रहे हैं, आप हफ्ते 2 हफ्ते का टूर पे जा रहे हैं तो जहाँ गैस सिलेंडर या गैस आपका इजीली एक्सेसिबल नहीं है वहाँ पे ये आपके काम आ सकता है। तो दोस्तों, आपको वीडियो कैसे लगी आप ज़रूर बताइएगा, कमेंट बॉक्स में लिखिए, लाइक करिए, अच्छा लगे शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। तो अभी के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए मुझे। थैंक यू, बाय बाय।